really wanna zig a zig ah. Tell me what I want, what I really, really want. So tell me what you want, what you really, really want. I'll tell you what I want, what I really, really want. So tell me what you want, what you really, really want. I wanna really, really, really wanna zig a zig ah. It would be going bad. Now, regular food, I can cook. I bet. Probably you get much better than we're doing. But dessert, no. My friend, I'm Italian born and raised. Food for me is not an option. It's a pleasure and a life. And a, you know, my wife was it. Oh, you think about food? Yeah. A treat. Guys, once again, good morning from LA. बाहर का नज़ारा देख लो भाई, लेफ्ट अभी है 6:30 हो रहे हैं. गुड मॉर्निंग गाइस. और 7:30 या 7:15 बजे मेरी कॉल है, तो just going upstairs for a quick black coffee and a quick wrap of the breakfast. So welcome back to the channel guys. I hope you guys are doing absolutely fine. जैसा भी जा रहा है, लॉबी पहुँच गए भाई, तो जैसा भी जा रहा है बढ़िया जा रहा है. So this is something, you know, how the morning looks like from Marriott Bonvoy. Everyone is sitting and chilling and they're all getting ready for the work. तो मैं भी वही कर रहा हूँ, बाहर जा रहा हूँ. बाहर से फिर उसके बाद ऑफिस में जाऊँगा या देखो जैसे भी होगा. और ये देख लो भाई आज की मॉर्निंग कैसे है. हाथ में लैपटॉप है तो ये लेकर ही जाएंगे. ये देख लो, रात को बोल रहा हूँ, खैर सुबह के हो रहे हैं 6:41. ये ऐसा सा दिखता है वहाँ मेरे. ये पूरा दिस इज वेयर वी आर स्टेइंग एंड बहुत ब्यूटीफुल वेदर है भाई. रात को बारिश हुई है, अगर आप वो देख सकते हो, सब पीला पड़ा हुआ है, तो बहुत अच्छा सा वेदर हो रखा है. सो नाउ द प्लान इज़ यार कि आज हमारा 4th डे है इवेंट का और कल हमारा लास्ट डे है. तो आज भी फुटफॉल कैसा रहेगा पता नहीं, क्योंकि कल जो था, कल हमारा फुटफॉल सही था. कुछ बिजनेस लोग भी आए, कुछ नॉर्मल पब्लिक भी आई, तो वो जानना चाहते थे व्हाट वी डू, हाउ वी कैन हेल्प देम टू इंक्रीज देयर ब्रांड्स. उनके ब्रांड्स के लिए हम लोग कैसे क्या कर सकते हैं. सो दिस इज़ व्हाट इट्स ऑल अबाउट. और फ्राइडे नाइट फिर कल क्लाइंट भी आया था हमारा एक्चुअली में. forgot to mention that. बॉक्सको आया था, एक हमारा क्लाइंट है, तो उसके साथ डिनर पे गए थे हम लोग. तो वो मैंने ब्लॉग नहीं किया था बिकॉज यार अमेरिकन्स दे बिलीव इन देयर प्राइवेसी. ऐसे नहीं आप सीधा शूट कर सकते. कुछ फ़ोटोज़ ली थी जो मैं डालूँगा, बट दोबारा रात को 10:30-11 बजे के आसपास आए. सुबह के 6 बजे उठे हुए थे, आते ही सो गया था और सुबह 5 बजे उठा, 5:30 बजे, 6:30 बजे तक रेडी होके नीचे आ गया. अब ब्रेकफास्ट वगैरह करेंगे, घर पे फ़ोन करूँगा, वीडियो कॉल करूँगा आधा घंटा, और उसके बाद सीधा ऑफिस की कॉल्स पे जम कर दूँगा. बस जैसे ऐसा होगा वैसे वैसे आपको दिखाऊंगा. दिन में यार कुछ ज़्यादा ना होता नहीं है शूट करने का, वही सेम चीज़, वही सेम इवेंट, इसलिए मैं दिन में ज़्यादा ब्लॉग करता नहीं हूँ. तो ये पूरी सीरीज़ जो है पूरी जुड़ के आएगी. डे 1, डे 2, डे 3, तो वो पता चल जाएगा आप लोगों को जैसा भी. गाइस लेफ्ट में आ गए भाई. यहाँ पे ना देख लो, कोई बटन होता नहीं है, सब कुछ बाहर ही है पूरा सामने, अंदर कोई बटन नहीं होते हैं. तो ये लेफ्ट है, तो ऊपर जा रहे हैं कॉन्सियर्ज में. तो वहाँ पे बैठ के आराम से आपको व्यू दिखाऊँगा, ब्लैक कॉफ़ी लूँगा, घर पे फ़ोन करूँगा, आधा घंटा उनसे बात करूँगा, फिर कॉल पे जम कर दूँगा. ये जा रहे भाई हम ऊपर 18th फ्लोर. बहुत शांति है, बहुत ब्यूटीफुल व्यू है. यहाँ की लाइफ बहुत फास्ट है, सब अपने में लेते हैं, एक तरह शोर शराबा नहीं है. बट गाइस, तो इवेंट चल रहा है, बहुत तगड़ा टाइम हो रहा है इस टाइम, 12:30 दोपहर के, और थक गया. सुबह 9 बजे से खड़े हुए हैं, 12:30 3 घंटे तक खड़े हुए थे. बस बाहर आया थोड़ा ब्रेक लेने के लिए, समझ जाओ ब्रेक लेने आया. तो ये है हमारा पूरा हॉल बैकयार्ड जहाँ पे करते हैं. और एक चीज़ दिखाऊँ, ये देखो यहाँ पे डिसेबल लोगों के लिए जो डॉग्स होते हैं, गार्ड डॉग्स, ये जो है इन लोगों का यहाँ पे सुसु पॉटी के लिए है, यू नो, दे कैन फ्रेश है. और वहाँ पे बाउल रखा हुआ है पानी पीने के लिए. तो जो आप लोगों ने देखा है जितने भी डिसेबल लोग हैं होटल्स में जो अपने डॉग्स के साथ जा रहे हैं, तो उनकी भी वैल्यू है बहुत. आई थिंक दिस इज़ एब्सोल्यूट अमेजिंग. यूएस में नहीं, लंदन में भी है, ऑस्ट्रेलिया में भी है. दिस इज़ यू वैल्यू द एनिमल्स एंड द पीपल एज वेल. तो ये
बहुत बढ़िया चीज़ है यहाँ पे। बाकी भाई धूप है, सनशाइन है अच्छी। जैसे जैसे दिन निकल रहा है वैसे वैसे थोड़ा थोड़ा शॉट कर रहा हूँ क्योंकि अंदर फ़ोन ज़्यादा अलाउड नहीं है, चुपके चुपके से कर रहा हूँ। तो अभी बाहर आया था तो ये दिखाने के लिए फ़ोन ऑन कर लिया। Guys, so we are stopped for the day. इवेंट वगैरह सब हो गया है एंड एक टीम मेंबर हमारा अभी गया है, ये गॉट अ फ्लाइट बैक टू इंडिया। हम लोग 2 हफ्ते और हैं और अब हम लोग जा रहे थे उधर शॉपिंग करने के लिए मार्केट में। तो लेट्स सी कैसे क्या शॉपिंग करेंगे, क्या बुक कर रहे हैं। एंड दिस इज़ हाउ इट इज़। शाम देख लो भाई कैसी होती है यहाँ की, जैसे सुबह वैसी शाम, 24 घंटे वर्किंग है ये। और यहाँ पे सारी कैंप्स वगैरह आती है हमारी। Alright guys, so we've reached the target area। भाई ये शाम को देख लो ऐसा सा कुछ दिख रहा है एंड इस डेस्टिनेशन को बोलते हैं टारगेट और ये है इसका सिंबल। तो यहाँ पे अभी लोग अंदर जा रहे हैं और देखते हैं कि क्या मिलेगा। But it's a huge parking, absolute huge parking। दिखा देता हूँ, ये देखो भाई, मैं इतनी दूर खड़ा हूँ केन्स और स्टोर जो है वो कुछ ऐसा सा है, ऐसा सा लंबा चौड़ा। It's like Walmart, alright? It's like Walmart टाइप है जो होता है, सब कुछ है भाई। ये देख लो, चॉकलेट्स, डिटर्जेंट्स, सारी चीज़ें हैं। ये हरीबो गोल्ड बियर्स अगर चाहिए तो, वाइल्ड बेरीज वाला, ये सब चीज़ें। इट्स लाइक फ्रूट्स भाई, स्ट्रॉबेरी है ये $5 की, $6 की फ्रूट्स है। संतरा देख लो यार, $4 का एक संतरा है यहाँ पे। लेमन्स $5 के आसपास का है, ये पानी की वेट। और ये आपका यार चीज़ केक्स वगैरह जैसे यार इंडिया में होता है वैसे ही है, जस्ट अबाउट डिफरेंट प्राइजेस। ये सब चीज़ें। तो ये भाई देख लो, ये अपना ओट मिल्क क्रीमर्स है। Again, these are chips we're having, and then these are fresh fruits packed। चिकन भी है, बिस्किट्स भी है, ऑल नॉन वेज वाला थिंग है ये। ये अभी वाइन्स अपनी लिखो है, ऑल दैट वाइट वाइन, रोज वाइन। Right guys, so we've got all the shampoos and everything here, so you can see that Garnier। वही यार सारे ब्रांड्स जो इंडिया में वो यहाँ पे है। डव का ये रहा $7 के आसपास का है। हाइड्रेशन फ्यूल एंड कैफे, मॉइस्चर स्मूदीज। इट्स लाइक यार तुम ये समझ लो रिलायंस बाजार या मेट्रो मॉल है ना, वैसे सारे टारगेट है, बट थोड़ा डिसेंट है, नाइस है। तो कुछ ऐसा नहीं है कि कुछ नया, अभी तक में कुछ नया दिखा नहीं है। यहाँ देखते ये बैंडेज, ये मेडिसिन चल रही है। नॉर्मल लग रही है ये भाई, बड़ी तो चाहिए नहीं, इससे छोटी का कुछ नहीं है। एलर्जिक मेडिसिन ले रहे हैं लोग। And then we have this knee का one knee sleeve, £20, 20 USD I think। वो वाली चीज़ है। अपना दारू देख लो,
सारी दारुएं लाइन से पड़ी हुई है। कौन सी भी नहीं है भाई बताओ? हाँ गाइस, तो डिनर करने आए हैं और ये रही जगह STC गार्डन वॉक। भैया साइकिल चला रहे ऊपर। बड़ी कूल। कैब वैब ले ली थी और रस्ते में रुके थे थोड़ा सामान वामान लेने के लिए। देखते हैं कैसा है। Welcome to LA. Anaheim. Welcome to Anaheim, California. डेट पड़ा है भाई, डेट पड़ा है। Oh, that was good. You were good there. That was nice. देख लो, ये डेड पड़ा है पूरा। हम आ तो गए थे, पूरा डेड है। तो यार कुछ समझ नहीं आ रहा कहाँ जाए खाना खाने के लिए, कौन से पब जाए, कौन से क्लब जाए, कुछ पता नहीं। और थर्सडे है तो उसमें सुबह कॉल भी है, वो भी देखना है। तो भाई देख रहे हो, बिल्कुल ज़ॉम्बी लैंड बना हुआ है ये तो, पूरा ज़ॉम्बी लैंड। भाई तो ये है पूरा का पूरा, देख लो, ये कैलिफोर्निया पिज़्ज़ा किचन। तो कैब बुक कर रहे हैं, वापस होटल जा रहे हैं क्योंकि और कुछ भी नहीं है यहाँ पे, सब बंद हो गया। थर्सडे, कल देखेंगे फ्राइडे, थोड़ा चिलैक्स होगा। लगा के खड़ा हो या वो तुम्हारे आगे पीछे। राइट गाइस, तो फाइनली शाम के टाइम पे हम लोग बाहर निकल गए हैं। ये हमारे होटल का बाहर का वो रहा सामने होटल, और हम लोग जा रहे हैं जोज़ आइसक्रीम। बहुत फेमस है, पिछले एक हफ्ते से वहाँ पे 24 आवर्स लाइन लगी रहती है। तो देखने जा रहे हैं कि ऐसा क्या स्पेशल है। तो चल रहा है भाई ठीक ठाक। आज जाके थोड़ा रिलैक्स हो, फ्राइडे है, कुछ है नहीं यहाँ पे करने के लिए क्योंकि हम बीच साइड पर है। अब सिटी जाएंगे कल तो पता चलेगा क्या है क्या नहीं है। बाकी तो यही है जो है। देखो लोग अपना वॉक वगैरह कर रहे हैं। एंड गर्मी है यार यहाँ पे, बहुत ज़्यादा गर्मी है। Weather and sky is absolutely brilliant. Temperature 28 डिग्री हो रहा है लेकिन 28 डिग्री लग नहीं रहा है। वॉक करके जा रहे हैं 15 मिनट की वॉक, क्योंकि जब से आया हो ना तब से कैब इधर कैब उधर कैब। तो मैंने इन दोनों को फोर्स करा है कि आज कैब में नहीं जाएंगे, आज वॉक करके जाएंगे। तो ये आया था क्या भाई, ये रहा। तो लाइन से एरो सिटी की तरह सारे होटल्स है यहाँ पे, बिकॉज ये पूरा राउंड में बीच में डिज्नीलैंड बना हुआ है। तो सब डिज्नीलैंड घूमने यहाँ पे दी गई है। कभी गुजराती कन्वेंशन सेंटर का है जहाँ से हमारे इट्स लाइक 10 मिनट्स वॉक होता है। तो देख लो यार शाम का नज़ारा। बस यही फ़र्क है यार, जब आप लोग बाहर आते हो ना तो ये क्लीनलीनेस है पूरी, प्योर एयर, कोई मिट्टी नहीं, कोई पोल्यूशन नहीं। वॉक करने का मन करता है यार, लंबा 1-1 किलोमीटर वॉक कर सकते हो आप।
heart. That girl got a problem, she loves to. ये लो भाई, ये है जोज इटालियन आइसक्रीम। लाइन देख लो, क्यों ये कुछ भी नहीं है अभी, कुछ भी नहीं है। ये वहाँ पीछे तक, यहाँ से वो पीछे तक रहती है। चल के देखते भाई, और देख लो इस शाम का नज़ारा। तो भाई लाइन देख लो, पहुंच गए हम जोज आइसक्रीम में। एंड दिस इज द क्यू एक्चुअली। ये तो सब आइस है, शेप्ड आइस। वो सिलेक्ट कर रहे हैं कौन सी आइसक्रीम चाहिए। चलो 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 राइट भाई। तो ऑर्डर कर दिया हम लोगों ने, एक्सपेरिमेंट किया मैंगो टैंगो विद चॉकलेट, एंड दिस इज हाउ इट लुक्स लाइक। ये है जोज आइसक्रीम पूरा पूरा वहाँ से वहाँ तक। सो ये कैब्स वगैरह आती है, अगर किसी को कैब बुक करनी है तो ये आ जाता है वो, और वहाँ से पिकअप है, वहाँ हम लोगों ने ऑर्डर कर दिया है। एंड वहाँ सारा सिटिंग एरिया है वहाँ पे। सो इफ यू सी पीपल आर जस्ट सिटिंग एंड एंजॉयिंग द आइसक्रीम, क्योंकि वेदर ऐसा है, बीच पे होना यार। तो ये देखो, तो यहाँ मेरे ख्याल से अलीशा को और श्वेता को बहुत मज़ा आएगा। तो सॉरी, इस बार ही तो मैं ही ले रहा हूँ, अगली बार तुम लोगों को ले आऊँगा। खाई गलत रहे हो, क्या पता हम खाई गलत रहे हो। इसकी खिचड़ी बन रही है, आई लव लार्ज। ये खत्म नहीं हो रहा है, मेरा खत्म हो चुका है, अंकित का बचा हुआ है। अंकित खा के खत्म कर दो यार, मीठा है, मीठा तो पसंद है। कब का साइज देख रही है, बढ़िया है यार। लाइन देखो ये बढ़ती जा रही है पूरी, और ये है ऊपर जोज आइसक्रीम पार्लर। ये देख लो लाइन कहाँ तक चली गई है। एंड दिस इज समथिंग व्हिच वी हैड। ये मैंने लिया था स्मॉल, ठीक है। तुषार का चल रहा है लार्ज, और अंकित का भी है स्मॉल। इनके खत्म नहीं हो रहे भाई। ठीक है, लाइक स्लश है, स्लश के ऊपर चॉकलेट आइसक्रीम लगा दिया, यही है। और कोई इतनी फैंसी नहीं है, बट यहाँ के लोगों के लिए फैंसी इसलिए है क्योंकि मेरे ख्याल से जैसे हमारे वहाँ इंडिया में गोला मिलता है बर्फ़ का, वैसे ही है ये चीज़। और बच्चों के लिए फ्री है, डॉग्स के लिए फ्री है यहाँ पे। सो कोई अगर आ रहा है एनाहाइम, डिज्नी वर्ल्ड, डिज्नीलैंड, ये ज़रूर ट्राई कर लेगा। लो भैया खा पी के आ गए वापस होटल। बढ़िया वॉक हो गई, 15 मिनट जाना, 15 मिनट आना, थोड़ा उधर घूमना। 4-5,000 स्टेप्स हो गए पूरे, सुबह से हुए नहीं थे ज़्यादा। तो वेलकम बैक टू दी मैरियट। और यहाँ पे ना चीयर लीडर्स का ग्रुप आया हुआ है, कोई चीयर लीडर्स का कंपटीशन है। तो न्यूयॉर्क से, बॉस्टन से, वहाँ से लोग आए हुए हैं शायद, तो वो लोग यहाँ रह रहे लड़कियों का। वो वहाँ खड़ा है ग्रुप पूरा। ये लो ग्रुप, ये सब बैठे हुए हैं, चीयर लीडर्स है सारे के सारे। भाई नीचे आ गए दोबारा यार, खाना खाना था, बाहर जाने की हिम्मत नहीं थी, बहुत थके हुए हैं। और कल सुबह फिर चेकआउट भी करना है और सिटी की तरफ जाना है। तो तुषार में नीचे आए, अंकित सो रहा है, तो हम लोगों ने अपना खाना बोल दिया और हम रूम में ले लेंगे। और फुल ऑन पब्लिक है यार, फुल ऑन पब्लिक डिज्नीलैंड में। चीयर लीडर्स का ग्रुप, फैमिलीज, लड़कियाँ, लड़के सारे आए हुए हैं। और देख लो भाई पूरा पैक्ड है होटल। यहाँ आना बनता है यार, तो आना है यहाँ पे भाई, फैमिली के साथ आना बहुत ज़रूरी है यार। देखते खाना पैक होता है फिर ऊपर लेके जाएंगे।